हेलो फ्रेंड्स, आप एक मुनक्का ले लीजिए। उस मुनक्के के अंदर से बीज को निकाल कर फेंक दीजिए और उस बीज की जगह पर एक काली मिर्च रख दीजिए। इस तरीके से आप 3 मुनक्का लीजिए और उनके अंदर का बीज निकालकर हर मुनक्के में एक एक काली मिर्च रख दीजिए और सुबह नाश्ते के बाद वो तीनों मुनक्के आप चबा चबा कर अच्छे से चबा कर खाइए और शाम को सोने से पहले वो अच्छे से चबा चबा कर खाइए। आपको इस टाइप की खांसी, बलगमी खांसी और बार्किंग खांसी से आराम मिलेगा। ये प्रोसेस, ये प्रक्रिया आप सिर्फ 3 दिन कर लीजिए। 3 दिन मुनक्के का बीज निकालकर उसके अंदर काली मिर्च रखकर 3 मुनक्के सुबह और 3 मुनक्के शाम को सोते वक्त आप चबा चबा कर खाइए। ये हेल्थ टिप्स आपको पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया दोस्तों।